ये बाबा छीजी ते का किया, ते तो हजमोला खा के महका दिया, ऊपर से पूरा का पूरा ते पब्लिक भगा दिया, छप्पा का डब्बा से निकला मुरब्बा। जय हिंद दोस्तों, वेलकम टू आवर चैनल NSDS प्रैंक पे। वी आर बैक इन विद द न्यू धमाकेदार वाला वीडियो पे। और वीडियो कौन से बेसिस पे पता है? भगा दिया, पब्लिक को भगा दिया। वीडियो आज इस बेसिस पे, जहाँ वीडियो थंबनेल तो तुम लोग देख ही लिए होंगे। वीडियो बहुत ही अच्छा बना, इस भाई ने बहुत सपोर्ट किया। अगर नहीं होता तो शायद वीडियो भी नहीं बनता। वीडियो अच्छा बना है, जहाँ वीडियो देखो, लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। बहुत मेहनत लगता है इसे वीडियो करने में, तो थोड़ा सपोर्ट करिए आप लोग। दादा काकू एक तो वीडियो बना अच्छी तो क्या खाया है? सॉरी खा के मौका दिया रे। पेट खराब हो गया। निकला गया आराम से पब्लिक प्लेस है। क्या खाया रात को? आराम से आराम से। You serious? You serious? No. नेचुरल तो तेरा ऊपर है ना, तू कभी कहाँ निकलेगा कहाँ नहीं। आराम से कर, बैठ वहाँ पे जाके। क्या कर रहे हैं भाई? अरे ह्यूमैनिटी का भी नाम कुछ चीज होता है। बैठ ना, ज्यादा चलेगा ज्यादा होगा। फ्री का मिला खा लिया। फ्री का मिले तो बहुत कुछ लेगा। मत कर, बोला तो गलत सुनाई दिया तेरे को। अच्छा सॉरी, निकल रहा था, क्या करूँ? पब्लिक सॉरी डिस्गस्टिंग आदमी जी। बहुत चलो बहुत सीरियसली गाइस।
मैं अंधेरा बता रहा भाई गैस की रोशनी से हाँ কত 10 টাকা रुक रुक ते जो प्याजू का तेरे फुल कटिंग कराया है चुल में लाइन चलेगी सका सलून में तो डर जगा रे गुल्लू मारेगा तो मर जगा रे।